तीन ऐसी चीजें जो अपने इंडियन बाइक ड्राइविंग थ्री गेम के नेक्स्ट अपडेट के लिए 100% कंफर्म हो चुके हैं एंड शॉर्ट्स के एंड में मैं आपको अपडेट का कंफर्म डेट भी बताने वाला है, इसलिए शॉर्ट्स को एंड तक जरूर से देखना। तो सबसे पहले नंबर 3 अपने गेम में एक न्यू हेलीकॉप्टर ऐड होने वाला है, जो कि इन दोनों में से कोई सा भी एक हो सकता है। वही नंबर 2 अपने गेम में एक न्यू GTA 5 मोड ऐड होने वाला है, जहाँ पे आप लोग अपने दोस्त के साथ भी इस गेम को खेल सकते हो। लेकिन ये GTA 5 मोड गेम में तभी ऐड होगा जब आप लोग इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करोगे और कमेंट बॉक्स में बहुत ही ज्यादा GTA 5 मोड कमेंट करोगे। एंड फाइनली नंबर 1 अपने गेम में एक न्यू ऑयल टैंक ऐड होने वाला है एंड ये अपडेट आप लोगों को जुलाई की 1 तारीख को देखने को मिल जाएगा।